अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी S22 अल्ट्रा 5G के बारे में। ये मॉडल रिलीज़ हुआ था 2022 25 फरवरी को। इसका वेट था 228G एंड 229G वेव और इसकी जो थिकनेस थी 8.9 थिकनेस थी। ये एंड्रॉयड 12 में आ रहा था और अपग्रेडेबल था एंड्रॉयड 13 में और 1 5.1 है इसमें और ये 4 स्टोरेज में आता है। 128GB, 256GB, 1TB स्टोरेज। इसमेमें कार्ड स्लॉट नहीं होती। इसकी जो स्क्रीन रेजोल्यूशन है 6.8 है और इसके पिक्सल जो हैं 1440 3088 पिक्सल हैं और जो फ्रंट कैमरा 108 मेगापिक्सल का है जिसके पिक्सल 4320 पिक्सल है और दो रैम के 2 वेरिएंट में आता है, 8 और 12GB रैम में और इसकी जो बैटरी है वो 5000 mAh की है। आइए देखते हैं नेक्स्ट जो है नेटवर्क टेक्नोलॉजी। इसमें GSM, CDM है, HSP है, EVDO, LTE 5G। लॉन्च अनाउंस 2022 फरवरी 9 को अनाउंस हुई थी इसकी लॉन्चिंग ना और स्टेटस अवेलेबिलिटी थी रिलीज़ 2022 25 फरवरी। और बॉडी पे बात करें तो बॉडी इसमें पहले आ जाता है डायमेंशन जो है इसकी 163.3 × 8.9 इसका वेट जो है वो 228G और 229G वेव और जो इसका फ्रंट ग्लास आता है वो गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस और बैक ग्लास जो होता है वो भी गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस। इसकी जो बॉडी है एल्युमिनियम फ्रेम की है और इसमें सिम जो है नैनो सिम एंड ई सिम और ड्यूल सिम। 2 नैनो सिम्स और ई सिम्स ड्यूल स्टैंड बाई करते हैं और ये वाटर रेजिस्टेंस है IP68 और डस्ट रेजिस्टेंस है और ये 1.5 फॉर 30 मिनट्स के लिए वाटर रेजिस्टेंस है और आर्मर एल्युमिनियम फ्रेम विद टॉप ड्रॉप्स एंड स्क्रैचेस रेजिस्टेंस। अच्छा, डिस्प्ले टाइप जो डायनेमिक AMOLED 2x और 120 हर्ट्ज और HDR10 प्लस 1720 नेट स्पीक और साइज़ जो इसकी स्क्रीन का 6.8 इंच है और 114.7 जो स्क्रीन टू बॉडी रेशो है 90.2% है और जो रेजोल्यूशन है 1440 × 3088 पिक्सल और जो PPI डेंसिटी है इसकी 5000 है और प्रोटेक्शन जो गोरिल्ला ग्लास है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस प्लस है। ऑलवेज फीचर में ऑलवेज डिस्प्ले ऑन है। इसमें जो इस पर OS है वो एंड्रॉयड 12 अपग्रेडेबल टू एंड्रॉयड 13 और 1 UI 5.1 है। चिपसेट जो Zenith 2200 4nm और Qualcomm SM8450 स्नैपड्रैगन 8 Gen 1 4nm ROW और जो CPU है ऑक्टा कोर 102.8 GHz Cortex X2 3.250 GHz Cortex A710 GPU X Eclipse 920 और Adreno 730 ROW और मेमोरी में जो इसमें कार्ड स्लॉट नहीं होती, ठीक है। और जो ये इंटरनल मेमोरी इसमें ये वेरिएंट बता रहा हूँ मैं आपको, इस वेरिएंट में आता है 128GB जो है ना वो 8GB रैम में आता है, 256GB 12GB रैम में आता है, 512GB 12GB रैम में आएगा, 1TB 12GB रैम में आएगा। जो मेन कैमरा है इसका वो 108 मेगापिक्सल का है, उसका अपर्चर 1.8 है, 32 mm विड्थ है, ठीक है। और PDAF लेज़र AFOIS है और जो सेकंड है 10 मेगापिक्सल का, उसका अपर्चर 4.1 और 230 mm है
सुपरस्कोपी टेलीस्कोप है। और ड्यूल पिक्सल ऐसे PDFOIS 10x ऑप्टिकल जूम है इसका, ठीक है। और थर्ड लगा और 10 मेगापिक्सल का, वो भी अपर्चर 2.4 है और 17 mm टेलीस्कोपी है। ये ड्यूल पिक्सल PDFOIS 3x ऑप्टिकल जूम है इसका। और फोर्थ जो है वो 12 मेगापिक्सल का लगा हुआ कैमरा, वो इसका अपर्चर 2.2 है, 13 mm 120 अल्ट्रा वाइड है, ठीक है। ये ड्यूल पिक्सल PDAF सुपर स्टेट वीडियो, चलिए वीडियो के लिए फीचर में LED फीचर्स में जो है ना वो LED फ्लैश, ऑटो HDR, पैनोरामा, और जो वीडियो की रिकॉर्डिंग करते हैं 8K 4K 1080 एंड 30 60 240 FPS में, और HDR 10+ में स्टीरियो साउंड है इसमें। सेल्फ कैमरा जो है, मतलब सेल्फी कैमरा जो है सिंगल कैमरा है इसमें, जो 40 मेगापिक्सल का है, और इसका अपर्चर 2.2 है, 26 mm है विथ इसकी, ठीक है। PDAF ड्यूल वीडियो कॉल, ऑटो HDR और 4K 30 60 FPS में रिकॉर्डिंग करता है एंड 1080 में भी रिकॉर्डिंग करता है। और लाउड स्पीकर इसमें है विद स्टीरियो स्पीकर के साथ, WLAN है, ठीक है। वाईफाई है, ठीक है। वाईफाई डायरेक्ट है इसमें, ब्लूटूथ 5.2 है, और पोजीशन GPS, ग्लेंसो, BDS, गलीलियो, और NFC इसमें NFC मौजूद है, रेडियो नहीं है, ठीक है। रेडियो नहीं है इसमें। USB टाइप C 3.2 OTG, और सेंसर्स में जो है इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर जो है अवेलेबल है, अंडर डिस्प्ले अल्ट्रासोनिक एक्सेलेरोमीटर है, कैरियो प्रॉक्सिमिटी कंपास, बैरोमीटर, और सैमसंग DX सैमसंग वायरलेस DX डेस्कटॉप एक्सपीरियंस सपोर्टेड है, ठीक है। और इसमें जो इसकी बैटरी टाइप है वो लियोन 500 mAh नॉन रिमूवेबल, 45 वाट वायर्ड चार्जर, PD 3.0 15 वाट वायरलेस चार्जर, और 4.5W रिवर्सेबल वायरलेस चार्जर। कलर इसमें पैंथम ब्लैक है, वाइट बरगंडी, ग्रीन, ग्रेफाइट, रेड, स्काई ब्लू, भूरा, पर्पल। इसमें इसके मॉडल्स बताए गए, ये काफ़ी सारे मॉडल देख लें आप खुद ही। और इसकी जो प्राइस है डॉलर्स में वो 850.00 डॉलर है, ठीक है। इसमें जो टेस्ट परफॉर्म किए हैं ANTUTU 9683509, ग्रीन बेंच जो गीक बेंच जो 3657, ठीक है। और कंट्रास्ट रेशो इन्फिनिटी नॉमिनल, और कैमरा फोटो वीडियो लाउड स्पीकर 27.3 है। और इसकी जो है अब हम देखते हैं पिक्चर्स, हम इसकी पिक्चर्स देखते हैं, 3D में पिक्चर्स देखते हैं। ये सारे वीडियो जितने भी इसके कलर हैं वो उसकी पिक्चर्स हैं होंगी इसमें। ये देखें, सैमसंग गैलेक्सी S22 अल्ट्रा 5G ऑफिशियल इमेज। और ये इसका जो है ये देखें, ये इसकी पिन है, कलर्स हैं, ठीक है, अच्छे हैं। ये भी कलर है इसके सारे। और ये इसका 3D मॉडल है, 3D मॉडल के साथ इसका पिन मौजूद है। इसका 3D मॉडल है। और शेप है इसके, फोटोज हैं इसके मॉडल्स के।